क्या आपको पता है हमें छींक क्यों आती है? तो इसका कोई एक कारण नहीं बल्कि काफी तरीके से छींक आ सकती है, जैसे धूल, परफ्यूम, धुआं, यहाँ तक कि आपके बेड के बाल भी परेशान करके छींक ला सकते हैं। तो संदेश दिमाग के एक हिस्से में जाता है तो दिमाग संदेश भेजता है उसे सभी मसल्स को जिससे मिलकर काम करना होता है। जैसे ही दिमाग छींकने के लिए सिग्नल भेजता है तो हमें पलक झपकते ही दूसरे हिस्से जैसे बेली मसल, चेस्ट मसल, डायोग्राफ, वोकल कॉर्ड, थ्रेडस मसल एक साथ काम करते हैं एक जोरदार छींक लाने में, जिसे अंदर के डस्ट बाहर निकल जाते हैं। यह छींक आता है 100 किलो प्रति घंटा के रफ्तार से।